गाइस, क्या आपको भी ऐसा साउंड इफेक्ट चाहिए? अगर हाँ तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें। और गाइस, ये साउंड इफेक्ट टोटली फ्री है, तो चलो बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको आ जाना है गूगल पे आने के बाद आपको सर्च करना है pixabay.com। सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको फर्स्ट आइकन में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको वीडियो पे यानी कि मतलब साउंड इफेक्ट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है कीबोर्ड टेपिंग साउंड। करने के बाद आप यहाँ पर सुन सकते हो। अगर यहाँ पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेना।